नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल मनाशा होम्योपैथिक में। दोस्तों, आज हम जानेंगे एक होम्योपैथिक मेडिसिन वीजल मिक्सचर सिरप के बारे में। दोस्तों, अगर आपको खांसी की समस्या रहती है, गले में बलगम सा चिपका रहता है जो निकलने का नाम ही नहीं ले रहा, या आपको सूखी खांसी की समस्या है, पूरे दिन बस खांसते ही रहते हैं, बहुत दवाई खाने के बाद भी ये समस्या ठीक नहीं हो रही, तो आप होम्योपैथिक सिरप वीजल मिक्सचर का उपयोग करें। आप इस सिरप में से 2 चम्मच आधे कप तेज गर्म पानी में डालकर दिन में 3 से 4 बार ले, आपकी समस्या जल्द ही ठीक हो जाएगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।